हेलो फ्रेंड्स, मेरे हाथों में ये जो प्रोडक्ट आप देख रही हो इसकी नाम है डाबर हनीटस एडुल्सा काफ सिरप। ये एक काफ सिरप्स है और खांसी होने पर ये प्रोडक्ट यूज़ किया जाता है। ये एडल्ट और चाइल्ड दोनों ही इसको यूज़ कर सकती है। एडल्ट के लिए 1 टीस्पून 2 टीस्पून दिन में 3 या 4 टाइम्स यूज़ कर सकती है और चिल्ड्रंस के लिए 1 टीस्पून 3 या 4 टाइम्स यूज़ कर सकती है। ये डॉक्टर्स रिकमेंडेड प्रोडक्ट है। यूज़ करने से पहले डॉक्टर्स की सलाह लीजिए। मेडिसिन रिलेटेड और भी जानकारी पाने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए। कमेंट करके जाना ये मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।